Hello everyone, welcome to eTimes. This is Sheena Oberoi from eTimes and today we are going to go live with singer Akriti Kakkar and Sameeksha Sood. Hello everyone. So today we are going live with singer Akriti Kakkar and Sameeksha Sood. Don't forget to stay glued till the end of the live session because today it's going to be super fun and I'm sure Akriti is going to take away your midweek blues with Saturday. So I can't wait for Akriti and Sameeksha to join. Till then, I hope all of you all doing good. I can see a lot of you saying hi. Hello everyone. Just a few minutes till Akriti and Sameeksha join us. Hello. Till then, you guys tell me, how's your week going so far? How's your 2022 going so far, I would say. Jan has just ended and... okay, so Akriti is here. Hello, hi, how are you doing? Good, thank you. How are you? Welcome to eTimes. I'm very well and I can already see all your fans joining in. Everyone's super pumped up, super excited for this live conversation. I'm excited to be here too, thank you. Before you joined, I told everyone that today Akriti definitely will take away all our midweek blues with Saturday. Sure, I'm definitely going to sing that. I'm just waiting for Sameeksha to join as well. And congratulations, Akriti. Your new song, Ki Kar Gaya, it's amazing. I've been hearing it, listening to it. Thank you. I'm glad you liked it. Thank you so much. We waited to put the song out for nearly a year. And now that it's finally out, it's getting some really lovely comments and reviews and video ke niche. In fact, I had a half hour break just now before this video, so while having lunch I was looking at all the comments and it was so heartwarming to see ek ek cheez jo log notice kar rahe hai video mein and the lyrics also, that everybody's really enjoying the song. Absolutely, yeah. And especially after your song, the earlier song which went viral, now this song, I'm hoping that, a lot of people will make reels. People have already started. And all this, Sameeksha and Bhavin, the fan club, everyone is going crazy, yes, about the song. Absolutely. Sameeksha has, in fact, just joined. Yes, I saw. I'm just accepting her request. Great. Okay. Hi. Hello. Hi. So I saw how you guys are about how we are trending on Reels. yes. So I was just telling Akriti, I was just asking actually that, her last song also went viral and people were making reels, like so many. Now I want to know from both of you, I'm sure the, it's been 5 days, 3-4 days now and people have already started. People have already started making reels and people are going, crazy for the Bhavin and Sameeksha, pairing also as well in the song. And the song looks absolutely amazing. And it's the appropriate time because it's the wedding season. So tell me more about how you shot it and everything. Main toh 2 minutes se baat kar rahi hoon. Let's have Sam talk to us. Sameeksha. When we started, करे जहाँ पे बहुत ठंडी जगह होने वाली है, बट बहुत मजा आया शूट करने में क्योंकि बहुत कंफर्टेबल टीम थी. सब मतलब इतना कंफर्टेबल फील कराया कि ऐसा कुछ लगा नहीं. मेरी हेल्थ ऐसे ही चलती रहती है, तो उस टाइम भी कुछ ऐसी थी, तो भी हम लोगों ने बहुत अच्छे से शूट हुआ. एंड जैसे कि बोला कि वेडिंग सीजन ऑलरेडी चल रहा है और हमने बहुत अच्छा एक ये हाइप किया था मेरा और भाभी का,
कि क्या वेडिंग क्या चल रहा है. तो देयर मेनी पीपल हु आर स्टिल आस्किंग मी कि क्या था वो. आई एम लाइक गो एंड वॉच वीडियो एंड यू गेट टू नो क्या था. सो होपिंग कि वेडिंग सीजन है तो ये जो है बहुत सारे लोगों के दिलों तक पहुंचेगा वेडिंग सीजन में. Absolutely. Yes. Akriti, you know, with you, I have to tell you, जैसा समीक्षा ने बोला, जिस दिन वीडियो शूट हो रहा था ना उस दिन कई बार ऐसा होता है एवरीथिंग कम्स टुगेदर, बट कई बार ऐसा होता है कि एवरीथिंग इज लाइक लुकिंग लाइक एन ऑब्स्टिकल ओनली टू यू. हम जैसे ही सेट पे गए थे तो दीप कलसी जिसने गाना बनाया है कंपोज किया है और लिखा है वो थोड़े लेट हो रहे थे. तो जब वो आई थिंक ही टुक सम रॉन्ग टर्न एंड कौन से हाईवे को पकड़ के वो कहीं और से घूम घाम के वो अबाउट एक घंटा डेढ़ घंटा वो लेट पहुंचे. बट ठीक है उनका शॉट तो थोड़ी देर बाद था. फिर देयर वाज अ लिटिल ग्लिच इन द कैमरा. फिर दिन हमारा खत्म हो गया तो वी हैड टू कन्वर्ट ऑल द मॉर्निंग सीन्स इनटू नाइट सीन्स. वो भी हो गया. अब रात हुई तो फॉग हो गई और समीक्षा के जो कपड़े थे मतलब था तो खैर लहंगा ही. Like you've seen, it was a whole shadi vibe. It was a sleeve lehenga. जो समीक्षा की हालत हो रही थी ना मतलब कट बोलते ही ऐसे हो रही थी लिटरली. एंड कोई भी होगा 2 degree टाइप टेम्परेचर था तो हम सबकी हालत एकदम टाइट हुई पड़ी थी. लिपसिंग नहीं हो रही थी, हाथ ही हिल रहे थे ना कैसे फ्रोज. तो हालत सबकी खराब थी. बट देन इट वॉज अमेजिंग हाउ शी सेइंग टीम बड़ी उनको कंफर्टेबल फील कराई थी. इनफैक्ट यू नो लाइक आई वाज सेइंग कि ये एक इंडिपेंडेंट सिंगल है यू नो एंड हम लोग एवरीबडी हैज वर्कड ऑन इट लाइक अ फैमिली ओनली. सो इट मेंट सो मच टू मी दैट यू नो एवरीवन इज कोऑपरेटिंग. Nobody is throwing their weight around. Nobody is saying, अरे नहीं मैं नहीं अभी आऊंगी या मैं नहीं अभी आऊंगा या मैं ऐसे नहीं करूंगा मैं वैसे नहीं करूंगा. Everybody pulled in their hearts and their you know their emotions to make this happen. And मतलब I think fog भी melt हो गई. In the video that we see, it looks so beautiful and dreamy. Absolutely. Now you can't tell. अगर मैं आपको actual video दिखाऊंगी ना fog वाला, आपको लगेगा कि ये तो किसी और दिन का ही shoot है. You know, it was really, really intense. But tell me something. एक मैं सिर्फ इमेजिन कर पा रही हूँ ये एक सेट है जहाँ पर वेडिंग पूरा माहौल है और यू नो एवरीवन इज ड्रेस्ड इन सच ब्यूटीफुल लहंगास एंड आउटफिट्स. आकृति's आउटफिट सो प्रिटी एंड ऑफ कोर्स समीक्षा's. एंड आई एम जस्ट थिंकिंग एंड टू गर्ल्स हु बॉन्ड ऑब्वियसली टुगेदर वेरी वेल. सो आप दोनों ने आपस में यू नो कुछ मस्ती की. डिड यू गाइज डू समथिंग एंड कुछ यू नो फन एलिमेंट्स फ्रॉम द शूट दैट यू कैन शेयर विद योर फैन. फन एलिमेंट्स मुझे ये याद है कि अच्छा आई एम नॉट अलाउड टू कॉल मैम. श्योर तो वो क्या है द मोस्ट फन एलिमेंट एक्चुअली सैम हैज बीन दैट यू नो. सो सिंस वीडियो इज डायरेक्टेड बाय चिराग अरोरा हु इज I mean, he does so much wonderful work, but he happens to be my husband. Of course. So, this is how the whole video came together. और ये idea ही कि समीक्षा और भाविन को दोनों को इस वीडियो में लेते हैं. एंड यू नो देयर इज एन इनोसेंस इन द सॉन्ग. एंड यू नो देयर आर सो मेनी एक्टर्स एंड इन्फ्लुएंसर्स इफ आई कैन यूज दैट वर्ड जो बहुत ही ऐसे वोलप्शियस और बहुत ऐसे दिखते हैं यू नो. और उनकी वही अप्रोच होती है. आई थिंक व्हेन यू लुक एट समीक्षा शी इज जस्ट क्यूट. यू लुक एट हर शी इज ब्यूटिफुल शी इज क्यूट शी इज अडोरेबल शी इज रिलेटेबल लाइक यू थॉट You know, you want to be her best friend. It's like that. So, I think is gaane ki innocence ko in dono ne aur inki pairing ne and Samiksha ki expression se itna compliment kiya and I felt like they are so real, you know, that there was, of course there was acting, but they were just very real people who just showed in the song. And us real ke chakkar mein hi abhi tak is video ko humne exactly 1 saal pehle shoot kiya tha. And Sam tab se mere paas in fact ek video hai jahan pe like ma'am maza aa raha hai aise kyun kar rahe ho. Maine bola fir se ma'am acha please call me AK. So she's actually called me AK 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 AK. She calls my husband sir. So she calls me ma'am. I'm like yaar mere ko isse bada buzurg bada feel hota hai. Please don't call me ma'am. Yeah, oh my god. That's the most fun part. I call her ma'am, or
she corrects me. No ma'am, no ma'am. Every single time. No ma'am. Every single time. That's wonderful. But Ravi, we actually have fun also. It's not about actually मेरे लिए इतना easy हो गया है चिराग सर को सर बोलना तो मेरे लिए difficult हो जाता है इनको मैम ना बोलना बहुत difficult हो जाते हैं तो right no no but अच्छा आप enjoy themselves हाँ जी right and your enjoyment can actually be seen in the song because it just shows that you guys have had so much fun that's just there talking about the song you know ki kar gaya now I want to know from both of you ki when you were in love like starting wala jab pyar hota hai jaise kehte hai pehla pyar hota hai so what was it that you have to say one by one what was it that Akriti you did ki abhi aapko soch ke lagta hai ki sach mein kya kar gayi thi main and Sameeksha same for you oh well maine jab mujhe naya chiraag se hi pyar hua tha na तो मुझे लगता था ऑब्वियसली यू नो ये सबके साथ होता है एवरीबॉडी स्टेयरिंग इनटू देयर फोन 24/7 और जैसे कि लाइफ में कोई काम ही नहीं रह गया है दो तीन मिनट के लिए फोन नहीं बजता है तो गुस्सा आने लगता है कि कहाँ इसकी अटेंशन कहाँ है किससे बात कर रहा है मुझसे क्यों नहीं बात कर रहा ऑनलाइन है मुझे रिप्लाई क्यों नहीं आ रहा है मेरे को अभी तक पढ़ा क्यों नहीं ग्रीन टिक क्यों नहीं हुआ यू नो तो ऐसे ऐसे स्ट्रेस होने लगता है बट यही मेरे साथ होता था और उस टाइम पे मैंने एक और गाना बनाया था जिसका नाम था जॉबलेस मैं मुझे लग रहा था कि आई हैव ओनली टर्न जॉबलेस मैं तो हो जाती हूँ जॉबलेस करके गाना था विच रिलीज्ड इन मिलन टॉकीज जो फिल्म थी जिसमें अली फजल थे और इट वाज अ नाइस क्यूट फिल्म एंड या सो वो गाना तब बना था और कुछ टाइम बाद उस फिल्म में भी रिलीज हो गया बट आई रियली फेल्ट लाइक मैं तो बिल्कुल जॉबलेस हो गई थी 24 घंटे फोन तार तार के वेट करते करते कि क्या कर लिया है मैंने ये एंड वो उसी का डिफरेंट वर्जन बट मोर रोमांटिक मोर सॉफ्ट इज की कर गई यार की कर गई एंड व्हाट अबाउट यू समीक्षा आई रिमेम्बर फर्स्ट जो फर्स्ट फर्स्ट वाला होता है तो ऑफ कोर्स कॉलेज के टाइम की बात होगी ये तो जो मेरा फर्स्ट बॉयफ्रेंड उसको मेरे लंबे बाल बहुत पसंद थे तो मेरे बहुत लंबे बाल थे मतलब नीचे हिप के नीचे तक तो मेरे बाल जाते थे वाओ हाय हाय सो अभी अभी नहीं है क्योंकि ऑफ कोर्स मेंटेन करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है बट तब मेरे बहुत लंबे बाल थे और दैट इज हाउ ही नोटिस्ड मी आल्सो एंड बिकॉज़ ऑफ दैट थिंग कि उसको इतना पसंद था मैंने 3-4 साल तक अपने बाल कट नहीं कराए थे तो ऐसा था कि मैं बेंच पे बैठती थी ना तो मेरे बाल नीचे लगते थे क्योंकि मेरी हाइट भी छोटी है ना सो ऐसा लगता था कि मेरे बाल झाड़ू मार रहे हैं नीचे फर्श पे इमेजिन उस फर्स्ट क्रश के चक्कर में कम से कम 1-1 घंटा लगता होगा सिर्फ बाल धो के सुखाने में नो एंड यू नो एक बार ऐसा हुआ था कि मेरे हाथ में ना फ्रैक्चर हो गया था तो राइट हैंड में और तब इतने लंबे बाल थे तो माय मॉम यूज्ड टू एक्चुअली वॉश माय हेयर और किसी तैयार मतलब बाल कटवा लेती हूँ ठीक है लेट इट दैट वाज वन थिंग जो मतलब मैं स्टैंड आउट करती थी बाकी लड़कियों में इस चीज में तो मैंने कहा ये एक मेरी चीज है तो इसको कंटिन्यू करते हैं I think what Sameeksha just said, you know, I can also relate with it because abhi bhi mere baal like it's that length and it's quite difficult. You should get an award. Right? But they look beautiful. I mean, long hair always beautiful. Akriti, now I'm sure your fans are waiting. कि आप दो लाइन सैटरडे की अगर हमारे लिए प्लीज अच्छा सैटरडे की ओके काफी जंप कट था ये बट ओके ठीक है भैया चौबी घंटे फीवर तेनु चढ़िया लभदा रोज राती सोनी सोनी कुड़िया नु लभदा लखां ने अफेर तेरे मोगी वाले आ सवेरे शामी मेरे उत्ते कुंडी अड़दी रहंदी है कुड़ी सैटरडे करदी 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 रहंदी है Thank you so much, Akriti, for that.
Well, coming back to Ki Kar Gaya now, I know it's an independent track that you have released and super proud of that for you. And I want to know from you that, you know, you've collaborated, of course, with Sameeksha, and there's Bhavin and there's Chirag who's directing it, and there's Deep Kalsi who's composed the song and you've sung it, and it's released on your YouTube channel. And because it's not backed up by, say, a very big music label or something, I want to know, how creatively free do you feel right now? Oh, well, there are two sides and two ways of looking at this whole thing. I feel, one, of course, very liberated and very powerful, you know, empowered to be able to do jo mera man karta hai, you know. And ye hai ki agar अच्छा रहा और सब लोगों ने सपोर्ट किया और जैसे चल रहा है वैसे चलता रहा और प्यार मिलता रहा तो ठीक है, अगर शाबाशी मिलेगी तो यही मिलेगी और अगर गाली पड़ेगी तो यही पड़ेगी, नो प्रॉब्लम. बट ऑल आई नो इज दैट यू नो इट्स वेरी क्लोज टू माई हार्ट. वट एवर आई डू आई पुट ऑल माई हार्ट एंड सोल इन टू इट. एंड नंबर्स देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट है. ऑफकोर्स जितने लोगों तक पहुंचेगा तब तो पर्पस सॉल्व होता है ना हमारा ये आर्ट फॉर्म क्रिएट करने का कि लोगों को पहुंचे, तब तो मजा है. बट मैं उसको गोल रख के कि भाई मेरे को 40 मिलियन करने हैं, 100 मिलियन करने हैं, वो सोच के करूंगी ना, देन आई विल एंड अप कॉम्प्रोमाइजिंग ऑन माई क्रिएटिविटी आई फील. कि जो मैं एक्चुअली कहना चाहती हूँ शायद वो नहीं कहूंगी, सोचूंगी कि ओहो ये चलेगा नहीं चलेगा, अच्छा नहीं क्या चल रहा है उसके हिसाब से कुछ करते हैं. सो इंस्टेड ऑफ गोइंग विद द ट्रेंड, मे बी जस्ट फॉलो योर हार्ट एंड बी ऑनेस्ट टू व्हाट यू वांट टू डू एज एन आर्टिस्ट. एंड आई थिंक जहाँ पे ऑनेस्टी होती है लोग अपने आप धीरे धीरे जुड़ते जाते हैं. सो यू नो दिस इज हाउ आई एम फीलिंग, बट एट द सेम टाइम आई एम फीलिंग एक्सट्रीमली एंग्शियस एंड नर्वस ऑल्सो. आई विल नॉट लाई, आई should not lie, because शायद मेरी कंडीशन सुन के यू नो बाकी जितने इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट हैं जो खुद करना चाहते हैं और डर रहे हैं कि करें या नहीं करें और रुक जाते हैं, मैं भी रुकी 4 साल, फिर मैंने जब थुमकिया रिलीज किया तब मुझे कॉन्फिडेंस आया दैट यू नो मैंने कुछ भी नहीं सोच के इसको रिलीज किया था. ये 3 महीने तक अगर इंस्टाग्राम रील्स पे अपने आप लोगों ने उसको यू नो ट्रेंड करवाया, किसने रील्स बनाए, कैसे कैसे रील्स बनाए और व्यूज उस पे बहुत ज्यादा नहीं बट हाँ 8 मिलियन आए, और 8 मिलियन बहुत होते हैं अपने आप ऑर्गेनिकली आना ऑन अ चैनल दैट वाज सम 300,000 सब्सक्राइबर्स. नाउ वी आर 438,000 सब्सक्राइबर्स और समथिंग. तो यू नो ये हर इंसान को मोटिवेशन चाहिए होती है, तो आई थिंक आई ड्रू माय मोटिवेशन फ्रॉम दैट सॉन्ग एंड नाउ आई डोंट थिंक देयर इज एनी स्टॉपिंग. एंड I just feel very lucky that, you know, I have such wonderful people around me who are consistently believing in the fact that, matlab, mera vision jo hai, wo akele mera vision nahi hai. Usme Sameeksha ki energy judi hui hai, Bhavin ki energy judi hai, Chirag, Deep, aap sab ki energy judi hai, jo yahan pe live jude hai, aap sab logo ne, you know, Sameeksha's fans, people who love her, Bhavin's fans, armies, truly. You have to go and check out the comment section under our song. It's 10,000 comments plus. मैं जब कोशिश करती हूँ पढ़ने की तो मुझे लगे बाबा मुझे मैं कितने पढ़ूंगी और you know. So it's a very overwhelming feeling. I mean, it's very overwhelming for me. I don't know, how do you feel about it, Sam? Yeah, I want to know from her actually. क्या बोल रहे थे? जब पहली वीडियो आपकी आई तो हमारे साथ भी था. हमने जब पहली वीडियो डाली, मैंने जब फर्स्ट टाइम पहली वीडियो डाली थी तो दिस इज द होल पॉइंट ऑफ सोशल मीडिया कि जब हम जो भी है हमारा जो भी हम पोस्ट कर रहे हैं उसका रिएक्शन तुरंत ही और सामने मिल जाएगा, मतलब ऑन द प्लेस मिलता है जो भी है. अगर अच्छा तो भी लोग ऑन द स्पॉट ट्राई करते, अगर नहीं अच्छा लगा तो भी. तो इट इज You are always so nervous. I can totally relate to it. But आपका जो है बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, मेरे तो छोटे छोटे वीडियोस आते हैं. नहीं ऐसा नहीं होता, छोटा बड़ा कुछ नहीं होता है. हम लोग जो करते हैं चाहे वो एक छोटे से रूम में करें चाहे वो पहाड़ के ऊपर जाके करें, आई थिंक दिल तो उतना ही डालते हैं ना हम लोग. करेक्ट. ऐसी अगर कभी मुझसे कोई पूछता है ना कि मतलब व्हाट इज योर फेवरेट वीडियो, इतने सारे वीडियोस बनाए हैं, कोई ऐसा एक फेवरेट वीडियो, मैंने कहा कि
ऐसा होता है कि जैसे मैं अपने आप को फील करती हूँ कि मैं माँ हूँ और ये सारे मेरे बच्चे हैं, तो मैं कैसे उसमें से डिसाइड करूँ कि मेरा फेवरेट बच्चा कौन सा है. मैंने तो हर एक वीडियो में उतना ही एफर्ट डाला है, तो आई कैन नॉट that one video is my favorite. मतलब लोग बोलते हैं कि जैसे कोई जो बहुत ज्यादा वायरल हो गई वो फेवरेट है या वो फेवरेट है, मेरे लिए जो बहुत ज्यादा वायरल या फिर जो कम वायरल है कोई फर्क नहीं है, क्योंकि मैंने तो उतना ही हार्ड वर्क डाला. Absolutely. ये जो मैंने बोला ना जो नर्वसनेस होती है, नॉट अबाउट नंबर, इट्स अबाउट हाउ मच आर यू पुटिंग योरसेल्फ इनटू इट एंड आपको जो सेटिस्फेक्शन होती है. मेरे बहुत सारे वीडियोस ऐसे हैं जो नहीं गए वायरल बट स्टिल दे आर माय फेवरेट्स. मतलब मैं खुद ही अपने वो वीडियोस देखती रहती हूँ कि यार वाओ. लोगों में उतना वायरल नहीं हुआ बट आई लाइक इट बिकॉज़ समटाइम्स यू हैव टू सेटिस्फाई योरसेल्फ आल्सो. ऑफ कोर्स, एब्सोल्युटली, बिकॉज़ यू आर एन आर्टिस्ट फर्स्ट एंड आई थिंक दैट इज व्हाट गोज इन द लॉन्ग रन. सो इट्स रियली नाइस. आई थिंक सबका ना एक व्यू पॉइंट बदल रहा है धीरे धीरे. पहले सिर्फ होता था कि सिर्फ बॉलीवुड है, तो कितने ऐसे लोग थे आर्टिस्ट जिनका यू नो एक्सप्रेशन दबके रह जाता था. फिर पिछले आई थिंक 2-3 साल में धीरे धीरे सब कुछ खुलना शुरू हुआ है. मैं जैसे बोलते आ रही हूँ हर इंटरव्यू में दैट ऑल द सॉन्ग्स दैट आई क्रिएटेड वो बेचारे हार्ड ड्राइव में सो रहे थे. अब मैं उन्हें धीरे धीरे निकाल के कुछ कुछ स्क्रैप कर रही हूँ कि नहीं उस टाइम का था आप इसको नहीं यूज करेंगे, कुछ नए बन रहे हैं. तो आई थिंक एक नई एनर्जी है हम सबके आस पास, एक नया सा जज्बा है हम सब में एंड एक हिम्मत आ गई है दैट यू नो इट्स ओके, देखी जाएगी बट वी आर गोइंग टू कंटिन्यू डूइंग व्हाट वी बिलीव इन. करेक्ट. मोदी जी ने भी कहा ना आत्मनिर्भर बनो. करेक्ट. वेल थैंक यू सो मच आकृति एंड समीक्षा फॉर जॉइनिंग अस टुडे ऑन ई टाइम्स फॉर दिस लाइव सेशन. बट ऑफ कोर्स वी कांट लीव यू गाइस बिफोर आकृति कैन सिंग टू लाइंस फॉर अस. श्योर श्योर आई विल सिंग इट. एंड एवरीवन इमीडिएटली आफ्टर दिस लाइव हूएवर इज ट्यून्ड इन प्लीज गो एंड चेक आउट आवर सॉन्ग की कर गया. इट्स ऑन माई यूट्यूब चैनल. समीक्षा इज लुकिंग लाइक अ डॉल एंड भाविन इज लुकिंग एब्सोल्युटली स्टनिंग हिमसेल्फ. दीप इज ऑल्सो इन द वीडियो. गो शो इट सम लव, वी नीड इट ऑल. हाईवे के कर गईया मैं, बह गई तेरी पलका छावे, लिखते तेरे नाते सा मैं, रख लिया दिल दी थाते, तेरे नाल दिन मेरी रात तेरे नाल, हर वेले रहंदे बस तेरे ही ख्याल, वेखा जे ना तैनू ना सोना लागे मैनू, कित्थे मेरी ना नजर लग जावे जावे. हाय वे की कर गई हां मैं, बह गई तेरे पलका छावे, लिखते तेरे नाते सा मैं, रख लिया दिल दी थाते. Yay! Well, that was absolutely amazing. Thank you so much. Thank you. And I think that, you know, a lot of people now actually go and watch the video because I have watched the whole video and it's lovely. Thank you so much. Thank Over. You so much. Thank you, Sam. Thank you. Bye. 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 So guys, that was Akriti Kakkar and Samiksha Sood. I hope you enjoyed the live session. Stay tuned for many more live sessions like this coming only on E Times. Bye, take care.